शिमारू के नए वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें। सामान अंदर ले आना। जी। क्या हुआ? क्या हुआ? अबे हमारे पड़ोस में आग लग गई? नहीं, आग नहीं लगी। एक ढिंचक पटाखा आया है। क्या? सच? कौन? एक दादी और वो एक दादा भी है। तो दादा फटाका है। नहीं नहीं, मुंह फोड़ डालूंगा साले। अबे पोती भी है। सोए सोने सा बदन, चांदी सी नजर और रेशम से ये हीरे की आंख में जैसे मैंने देखा तो भागते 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 सांस भूल गई, लेकिन तुम लोगों के पास आ गया। क्या बात है, मतलब जिससे ढूंढा गलियों में पकिया में, वो मिली घर की खटिया में। क्या बात है मारू। जैसे मैंने देखा तो सोचा तुम लोगों को बता दूं। भाई मेरे दरवाजे पे तो धनलक्ष्मी सीटी मार रही, तुम लोग अपना अपना देख लो। मक्कार, लड़की की तलाश में साथ थे, अब पटाने में भी साथ रहेंगे। लेकिन यार ये नाइंसाफी नहीं होगी, लड़की एक और हम चार। अबे तो क्या हुआ, बचपन में एक ही पतंग के पीछे हम लोग भागते नहीं थे टहनी लेकर, बस वैसे ही मिलजुल कर कोशिश करते हैं, जिसका नसीब अच्छा होगा पटाखा उसे ही मिलेगा। हाँ। बाकी के फूट लेंगे बिना तकरार सही के। है, बोलो, बिल्कुल। मंजूर है? बिल्कुल मंजूर है? मंजूर। चलो, चलो, हाथ में चलो। कहाँ है, आजा। आई, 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 अबे तुम लोग झगड़ते रहो, मेरे को दिखने दो। दिख रहा है क्या, चेहरा दिख रहा है? अबे चेहरे की किसको पड़ी है? हाँ? बाकी मस्त है। ये बाइनोक्यूलर मेरा है, देखना है तो दूसरा खरीद कर लाओ। अबे अरे यार, इसकी और मेरी जोड़ी क्या बनेगी यार। हवा में नजर चिपकाए क्या हो रहा है? हाँ, नहीं नहीं, अब हम लोग को लगा उधर कोई चोर उचक्का घुस गया, इसके लिए हम लोग खाली देख रहे थे। माँ कसम। वहाँ चोर उचक्का कैसे घुस सकता है? बड़े बड़े डाकू लुटेरे जो यहाँ रहते। नहीं, ये बंदे ऐसे नहीं है चाची। अबे मैं तेरी बात करी। बाहर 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 निकलो, बाहर आओ। चौथा कहाँ है? आ रहा है। आ रहा है। कब से मुझे नींबू मिर्ची की तरह टांग के रखा है। आज पैसे देंगे, कल अमीर हो जाएंगे। हैं? अब मैं कुछ नहीं सुनने वाली। अभी मेरे 4 आदमी आके तुम्हारा कचरा बाहर फेंक देंगे, समझे ना? फिर रेलवे प्लेटफॉर्म पे रह लो या तो फिर बीच सड़क पे, तुम जाने और तुम्हारे कुएं। लग जाएगा। ये रहा आपका पैसा। हाँ, ये क्या? इस महीने का किराया कहाँ है? ये महीना खत्म कहाँ हुआ है? ठीक है ठीक है। अबे तू पैसे कहाँ से लाया? वो दुकान का बचा था। तुम्हारे पापा अफगानिस्तान में है ना? हाँ तो वहाँ तो जंग चल रही है, हाँ। सारी इंडियंस अपने घर वापस आ गए हैं, एक तुम्हारे पापा को छोड़कर। मालूम है क्यों? क्यों? इसकी वजह से। वो गई। किधर? एक मिनट, एक मिनट। अबे चल। अबे हटना। मुझे भी देखना है। मारू रुकना। भीगा शहदाई दिल मेरा, सुनी राह पे क्या ढूंढा भला। क्यों चिंगाड़ रहे थे? लोमड़ी हो? हैं? क्यों? ऊपर से
बेताल तांडव कर रहा होगा मेरे सर पे जब मैंने तुम्हें घर दिया। न दिन में चैन न रात में शांति। अबे निकम्मो, खुद तो घूमते रहते हो, जुल्फे उड़ाते, लेकिन बाकी दुनिया तो काम करती है ना, उसे तो सोने दो। मेंढक टरटरा रहे कान में कब से। अगर दांत पे दांत बजने की भी आवाज आई ना तो चुटकी में गर्दन पकड़ के कूड़े में फेंक दूंगी मैं। इसकी तो सैम जल्दी आ। गोटी तू भी आ, जल्दी आओ। वो देख, ये कोटी तो तेरा नाम अबे है। नाम क्या तेल लेने, उधर देख। दिखाओ। चढ़ने दे मेरे को, मुझे भी तो चढ़ने दे। उतर। क्यों बोला ना उतर? रिलैक्स और यहाँ फर्स्ट नीचे उतर। क्यों यार बोला ना उतर? सीनियर्स की इज्जत करना सीखो। पहले हम देखेंगे, बाद में तुम। चल। चाय क्या? झाड़ के ऊपर फूल बन के मत बैठे रहना, कोई दिखे तो सीटी मार देना, ठीक है? हे मारू, हाँ। तेरे को कसम है, उसका नहाना एग्जैक्टली हाफ हो जाए ना तो वापस आ जाना। हाँ, माँ की आँख आधा हम देखेंगे। हाँ। तब तक वहीं रहो, वहीं रहो। अरे छोड़ना। अरे इतनी देर, साले अब तक आया क्यों नहीं हरामी? अबे लड़की को नहाते तो छोड़, पानी की एक बूंद देखने को भी नहीं मिलेगी। खुजली हो रही है यहाँ पे। कब्रिस्तान में एक लाश। जिसके 4 हाथ हैं, लड़की की तरफ बढ़ती है। क्या हुआ? अबे मुझे क्या मालूम, मैं भी तो तेरे साथ खड़ा हूँ यहाँ अबे पे। नहीं कुछ तो हुआ है। साले चिल्ला क्यों रहे? अरे जो भी हुआ होगा उनको, चल हम लोग कल्टी मारते हैं यहाँ से। चल दादाजी अब तक तैयार नहीं हो? मैं आगे निकलती हूँ, आप गाड़ी लेकर ग्राउंड पर आ जाना। हाँ हाँ आ रहा हूँ भाई। देखा यार, उसने मुझे देखा। ए नहीं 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 नहीं, अरे उसने तुझे नहीं मुझे देखा। अरे तुम्हें कैसे पता चला? उसने तो काले चश्मे पहन के रखे थे। हाँ तो क्या उसमें तुझे देखा? क्या तुझे देखा? किसी को नहीं देखा। मुझे देखा, मुझे देखा। ये मेरे को नहीं देखा, तेरे को देखेगी। यार एक बार देख तो लेती। 4 खूबसूरत नौजवान खड़े थे उसके लिए। 4 नहीं 3। चलो 3 नहीं 2 नहीं, 1 तो था ही। हम सबके चेहरे पर नाक नहीं नक्शे हैं भूगोल के, इसलिए मैं दिखता, हम दिखते कैसे इस बात पे नहीं उलझते हैं। लड़की हमें कैसे देखेगी इस बात को देखते हैं। हाँ मुझे दिखाई दे रही है। क्या? अबे मुझे दिखाई दे रही है एक राह। तू बोल डाल, आज के दिन बोल डाल। बुढ़िया को पटा जाए। क्या? अरे दुनिया की तमाम दादियों को पटाने का एक सुपर हिट फॉर्मूला है मेरे पास। अरे दादी दादी कह के घर में घुस जाएंगे, फिर कहेंगे कि वो हमारे स्वर्गीय दादी जैसी दिखती है। अरे इस पैतरे पर हर बुढ़िया फिसलती है। लेकिन उसके लिए उन्हें हमारी दादी दिखानी होगी ना। लेकिन एक अकेली दादी हम चारों की दादी कैसे लग सकती है यार? बेवकूफ बना रहे हो। एक मिनट, आइडिया मेरा था, इसलिए मेरी दादी जैसी लगेगी। हाँ तो फिर हम चारों इकट्ठे जाएंगे और दादी जाल फेंकेंगे। दिमाग खराब हो गया क्या तेरा? कल रात शायद बुढ़िया ने हमें देख लिया हो, पहचान लिया तो प्लान चौपट। आज का मुहूर्त सही है, घर गली सुनसान है और बुढ़िया घर में अकेली है, और अकेली औरत पर मंत्र मारना बड़ा आसान होता है। चल निकलते हैं, चल। ओ बच्चू, क्यों? आज नहीं फिर कभी। क्यों? इस काम के लिए खास हुनर और होशियारी की जरूरत है।
ये करेक्ट लड़का है इस घर में। मुझे पूरा भरोसा है। तू जा बुढ़िया गठरी मार के आ। युद्ध लड़के आ। संभाल संभाल। नमस्ते दादी। हमें भी मरवाएगा, निकलो। अरे बुढ़िया पागल हो गई है क्या? क्या करेगा? मर जाऊंगा। मम्मी मर गया, मर गया। मम्मी आगे चल रही चिल्ला मत गोटी, लोचे हो जाएंगे। अबे सुअर, पहले पानी तो डाल। आगे चल रही है मेरी। ला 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 बाल्टी ला, पानी डाल जल्दी। पानी डाल। पानी डालो। अबे छाती नहीं आगे जल रही है कुत्ते। झुकना झुकना, तू इतना ऊंचा है तू। पानी डाल। साले दगाबाजो, कैसे दोस्तों? मुसीबत आते ही पेंधे को पैर लाके भाग गए। सबक सीख लिया सालो। अब तो तुम्हारे साथ छाछ भी फूक फूक के पीऊंगा मैं। अरे हमें क्या मालूम तुम खतरे में हो? ए सैम, तुझे मालूम था ये खतरे में? नहीं। ए मारू, हाँ। तुझे मालूम था? हाँ। अबे तुझे क्या मालूम था? ये नहीं बोलना चाह रहा है, हाँ बोल रहा है ऐसे करके। तो मेरी गला फट चीखे नहीं सुनी तुम लोगों ने? तुम चीख रहे थे? हमें लगा तुम और दादी मिलके जोर जोर से हंस रहे हो। सालो किस्मत अच्छी है मेरी, जो कंधों पे अब तक सर बाकी है। नहीं तो 3 बार छुरा घुमाया था उसने। यहाँ पे क्या होता मेरा? कुछ नहीं रे, बाल का बगीचा कट जाता ये। चुप पे सारा फोड़ डालूंगा। बस तू दिमाग पे बर्फ घिस के एक बात समझ ले, लड़की को पटाने का तेरा चांस गया। अब तू बुड्ढी को शक्ल नहीं दिखा सकता, इसलिए तो लड़की के सामने नहीं जा सकता। चलो एक तरफ का, अब सिर्फ हम तीन उससे शादी करेंगे। हम तीन इकट्ठा उससे शादी करेंगे। क्यों? तो क्या पार्वती ने 4 से शादी नहीं की थी क्या? कौन पार्वती? अबे पार्वती ने नहीं, कुंती ने पांडवों से शादी की थी। रामायण तो तुमने पढ़ा है नहीं? अनपढ़ गवार साले। अबे कुंती उनकी माँ थी, पांडवों से शादी की थी। द्रोही। अबे द्रौपदी। द्रोही। वो जो भी हो, कौन? हमें क्या? वो महाभारत है, आज का भारत है। हाँ। हम तीनों का एक लड़की से शादी करना नामुमकिन है। ठीक है फिर, तुम लोग राजी नहीं हो तो मैं अकेला ये जोखिम उठाने के लिए तैयार हूँ। मैं कर लूँगा शादी उससे।